Children, today we start next topic, and next topic is angular momentum. In the last lecture we discussed about the torque, physical meaning of torque, expression for torque in Cartesian coordinate system, in polar coordinates, and applications of torque in daily life. Basically we are discussing the rotational motion. And children, there is a correlation between translational motion and rotational motion. The difference is the translational, the parameters used in translational motion are replaced by the parameters used in rotational motion. Just like in translational motion, we are discussing displacement, initial velocity, final velocity, and time taken. Then we have taken force, we have taken momentum, we have taken mass, etc., etc. All these parameters belong to the translational motion and linear motion. We have studied all these parameters. The law F is equal to dp upon dt, that is F is equal to m into A, work done W is equal to F into S. These are the relations or formula for linear or translational motion. It's the formula for force, it's the formula of force mass into acceleration. It is the formula of linear momentum, P is equal to m into V, and this is work done F into S. But when we discuss rotational motion, these parameters will be changed in new parameters. Just like displacement is replaced by angular displacement theta, this velocity is replaced by angular velocity. If it is initial, then you can say omega naught, or it can be written as omega. So omega is the angular velocity. If it is initial u, final v, here we take omega 0 and omega, or omega 1 or omega 2, means velocity will be replaced by omega. I can say velocity is replaced by omega. Time is replaced by time. Whether rotational motion or translational motion, time is time. The force we have found, the displacement force is replaced by torque. In rotational motion, the role played by the torque is same as that by the role played by force in translational motion. That's why it is rotational analog of force. This is the physical meaning of torque. यानी कि torque जो होता है वो force का rotational replacement है. जो काम force का होता है linear motion में क्या काम होता है? Body को move कराना या move करने की tendency रखना. Torque का क्या काम है? Body को rotate कराना या rotate करने की tendency रखना. या rotate कर रही है तो उसको रोकना. ये काम किसका हो जाएगा? Torque का हो जाएगा. ऐसे ही लीनियर मोमेंटम है, इसका भी रिप्लेसमेंट आपको देखना पड़ेगा. और इसके रिप्लेसमेंट को हम कहते हैं एंगुलर मोमेंटम. क्या कहते हैं? एंगुलर मोमेंटम. एंड दिस टॉपिक वी आर गोइंग टू डिस्कस टुडे. सो नेक्स्ट टॉपिक वी आर डिस्कसिंग हियर एंगुलर मोमेंटम. एंगुलर मोमेंटम, ओके चिल्ड्रन. एंड दिस इज रिलेशन बिटवीन फोर्स एंड लीनियर मोमेंटम. There is a relation between force and linear momentum. If P is the linear momentum, then L is the angular momentum. If F is replaced by torque, then P is replaced by L. So there must be a formula in which tau is equal to dL upon dt. So this formula for translational motion or linear motion, and this formula is for rotational motion. In this formula, force is equal to rate of change of momentum. In this formula, torque is equal to rate of change of angular momentum. So there is a symmetry between translational motion and rotational motion. These translational parameters are going to be changed or replaced by the parameters of rotational motion. अभी आगे जाके हम mass का भी ढूंढेंगे. Mass का भी हम लेंगे. जैसे ये वाला formula W is equal to Fs, बताइए यहाँ क्या है? Torque theta आ गया. और अगर स्मॉल था आपका एफ डॉट डी एस था बच्चों, जिसको डी डब्ल्यू कहते थे, तो यहाँ डी डब्ल्यू किसके इक्वल हो जाएगा? टॉट डी थीटा के इक्वल हो जाएगा. डी थीटा इज द स्मॉल एंगुलर डिस्प्लेसमेंट. बताइए फॉर्मूला था कि नहीं? तो यहाँ हम इनडायरेक्ट मेथड से हमने टॉर्क का डेरिवेशन किया था बाई दिस मेथड. एंड वी हैव गॉट न्यू फॉर्मूला ऑल्सो इन विच वर्क डन इन रोटेशनल मोशन इज इक्वल टू द प्रोडक्ट ऑफ टॉर्क एंड एंगुलर डिस्प्लेसमेंट. ओके. एंड व्हाट इज एंगुलर डिस्प्लेसमेंट? देखिए दो तरह का मोशन होता है, यहां से और यहां. मान लीजिए पी पॉइंट से क्यू पॉइंट तक का मोशन है, दिस इज कॉल्ड लीनियर डिस्प्लेसमेंट टेस्ट. बट इफ एंगल चेंज इज डी थीटा, देन दिस डी थीटा इज कॉल्ड एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, और थीटा इज कॉल्ड एंगुलर डिस्प्लेसमेंट. तो ये जो एंगल बनता है तो एंगुलर डिस्प्लेसमेंट,
ये लीनियर डिस्प्लेसमेंट, लीनियर डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम लीनियर वेलोसिटी, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम एंगुलर वेलोसिटी, लीनियर चेंज इन लीनियर वेलोसिटी अपॉन टाइम इज लीनियर एक्सीलरेशन, चेंज इन एंगुलर वेलोसिटी अपॉन टाइम इज एंगुलर एक्सीलरेशन, ओके, फोर्स इज रिक्वायर्ड टू मूव द बॉडी, टॉर्क इज रिक्वायर्ड टू रोटेट द बॉडी, लाइक दैट। ये सारे फॉर्मूले हम पढ़ के आए हैं। स्मॉल वर्टर इज इक्वल टू फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, वर्टर इज इक्वल टू टॉर्क इनटू स्मॉल डिस्प्लेसमेंट। तो देयर इज अ कोरिलेशन बिटवीन देम, देयर इज अ सिमेट्री बिटवीन दीज टू पैरामीटर्स, और इस सिमेट्री को हम डिस्कस कर रहे हैं, इसी के बेस पर हम रिजल्ट डेराइव भी कर रहे हैं। बच्चों आज हम देखिए टॉर्क से आगे ये आपने पढ़ लिया है, ये हम पिछले लेक्चर में पढ़ चुके हैं। अब हमें ये वाला पोर्शन पढ़ना है जो हमें ये मोमेंटम चाहिए, और इसको पी का रिप्लेसमेंट आपको एल मिलेगा, जिसको हम कहते हैं एंगुलर मोमेंटम। तो बेसिकली एंगुलर मोमेंटम क्या है, इट इज द रोटेशनल एनालॉग ऑफ लीनियर मोमेंटम। ये इसकी फिजिकल सिग्निफिकेंस भी हो गई है कि ये वही रोल प्ले करता है ट्रांसलेशनल मोशन में जो कौन प्ले करता है, मोमेंटम करता है। So this angular momentum plays the same role in rotational motion as linear momentum plays in which translational motion. चलिए इसको हम define करते हैं। बच्चों कैसे define करेंगे angular momentum को? It is defined as product of linear momentum and its perpendicular distance. Perpendicular distance of line of action of linear momentum from the axis of rotation. Try to understand what is its definition. Suppose this is a body. This is R point O. This body is rotating under the influence of this force. And if it is rotating under the influence of this force, then force and the linear momentum both are in the same direction, because F is equal to dP upon dt. अगर यहाँ force apply करते हैं, as in case of torque, ये आपने body रखी, ये इसके across rotate करेगा, तो देखिए किस ये जो हमने ये मान ये पहन लिया है, इसके about ये body ऐसे rotate करती है. कब रोटेट करेगी? जब हम इसके ऊपर यहाँ क्या लगाएंगे? फोर्स लगाएंगे। ये फोर्स लगाया, फोर्स लगने से क्या बॉडी क्या करेगी? मूव करेगी। तो उसमें क्या आएगा? मोमेंटम आएगा। तो मान लीजिए बॉडी का मोमेंटम कितना है? पी है। तो जब हमने यहां से फोर्स बॉडी पर अप्लाई किया ऐसे, तो फोर्स जब अप्लाई करेंगे तो ये लाइन ऑफ एक्शन हो गया फोर्स। द लाइन अलोंग विच मोमेंटम एक्स और द लाइन अलोंग विच फोर्स एक्स इज कॉल्ड द लाइन ऑफ एक्शन ऑफ फोर्स, एंड अलोंग विच मोमेंटम एक्स इज कॉल्ड लाइन ऑफ एक्शन ऑफ लीनियर मोमेंटम, एंड अबाउट विच एक्सिस इट इज रोटेटिंग? अबाउट दिस एक्सिस। देखिए वैसे तो रोटेट कर रही है अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ दिस लीनियर मोमेंटम। यहाँ से परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दीजिए। जब यहाँ से आप परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे तो सपोज दिस पॉइंट इज एम, सो दिस इज द परपेंडिकुलर डिस्टेंस ओ एम, एंड दिस इज लीनियर मोमेंटम पी, दिस इज द डिस्टेंस आर in which this body, जो body आपको ये लग रही है, it is rotating around this point O and about this axis. देखिए ये axis है तो board के perpendicular है। तो देखिए body तो rotate कर रही है, particle है, body है, जो भी है rotate कर रही है in the plane of the board. और axis कैसा हो गया? इसके perpendicular हो गया, इसके axis के about rotate कर रही है। linear momentum पीछे time t पर कितना है? p है। और इसका axis of rotation से perpendicular distance कितना हो गया? O m हो गया। ये perpendicular distance हो गया, और इसको हम represent करते हैं capital L से। so capital L is equal to linear momentum into perpendicular distance is O m. and what is this O m? अगर ये angle आप यहाँ से कितना लेते हैं बच्चों? theta लेते हैं, then it will be p into r sin theta. देखिए ये r हो गया, sin theta ले लीजिए, perpendicular upon hypotenuse, r sin theta हो जाएगा, और l is equal to r into p into sin theta, इसको हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं symmetry बनाने के लिए, और in vector form l vector is equal to r vector cross p vector. This is the formula of linear angular momentum, and this angular momentum is in terms of linear momentum. ये फॉर्मूला होता है एंगुलर मोमेंटम का, और इसकी अगर एसआई यूनिट देखी जाए तो बच्चों एसआई यूनिट कितनी हो जाएगी? आर क्या है? मीटर। ये क्या होता है? केजी मीटर पर सेकंड। भाई मोमेंटम क्या होता है? मास इनटू वेलोसिटी, और मल्टीप्लाई किससे करेंगे? आर से, तो इनटू मीटर हो जाएगा, दैट विल बी केजी मीटर स्क्वायर सेकंड माइनस 1। दिस इज द एसआई यूनिट ऑफ एंगुलर मोमेंटम, एंड दिस इज इन मैग्नीट्यूड फॉर्म, दिस इज इन वेक्टर फॉर्म, एंड व्हाट इज डायरेक्शन? Direction is perpendicular to both vector r and vector p,
and governed by right hand screw. किससे गवर्न करते हैं? राइट हैंड स्क्रू रूल से गवर्न करते हैं, ठीक है। राइट हैंड स्क्रू देखिए, जितने भी क्रॉस प्रोडक्ट आते हैं सब में राइट हैंड स्क्रू रूल लगेगा। राइट हैंड स्क्रू से राइट हैंड में स्क्रू ड्राइवर पकड़िए, उसको घुमाना शुरू कीजिए तो दो परपेंडिकुलर आएगा, वो आपका कौन सा हो जाएगा? एल वेक्टर हो जाएगा। तो बच्चों ये इसकी डेफिनेशन हुई, ये इसका फॉर्मूला हुआ, ये इसकी वेक्टर फॉर्म हो जाएगी, ये इसकी एसआई यूनिट हो जाएगी, ये इसकी डायरेक्शन हो जाएगी। इतनी बात हमने समझ ली। और देखिए इसमें भी अलग अलग केसेस बनेंगे, क्या क्या स्पेशल केसेस बनेंगे। स्पेशल केसेस, फर्स्ट इफ थीटा इज इक्वल टू 0 or 180 देन टॉ दिस एल इज इक्वल टू 0, एल 0 हो जाएगा। क्यों? साइन 0 भी 0 होता है, साइन 180 भी 0 होता है, तो दोनों केसेस में 0 हो जाएगा। कैसे होगा ये ऑलरेडी हमने डिफाइन किया था इन केस ऑफ फोर्स। फोर्स में देखिए हमने डिफाइन किया था बच्चों, ये जैसे ही अगर हम ये पॉइंट लेते हैं और ये आपका आर वेक्टर है, अगर इधर ही लीनियर मोमेंटम हो जाए तो दोनों के बीच में थीटा कितना हो जाएगा? 0 हो जाएगा, ठीक है। यहां से ये पॉइंट P ले लीजिए या जो भी आप लेना चाहें, एन ओ ओ पॉइंट है, P हो गया, ये पॉइंट कैपिटल P लिया है। तो बच्चों R वेक्टर और P वेक्टर बोथ आर इन सेम डायरेक्शन, तो इसमें लीनियर एंगुलर मोमेंटम की वैल्यू कितनी हो जाएगी? 0 हो जाएगी। और 180 कौन सा बनेगा? 180 ऐसे बनेगा, ये तो R वेक्टर हो गया और ये लाइन ऑफ एक्शन ऑफ लीनियर मोमेंटम हो गया, तो ये एंगल कितना हो गया? 180 हो गया। एक नीचे की तरफ है, एक ऊपर की तरफ है, तो नीचे की डायरेक्शन और ऊपर की डायरेक्शन कैसे होगी? 180 डिग्री हो गए। इसमें कैसा हो जाएगा? 0। और 0 कितना होता है? मिनिमम होता है, मिनिमम। और परपेंडिकुलर किस में होगा? सेकंड केस, इफ थीटा इज इक्वल टू 90 डिग्री देन कैपिटल एल इज इक्वल टू पी इंटू आर और आर इंटू पी, दैट इज मैक्सिमम। वाई मैक्सिमम? साइन 90 विल बिकम मैक्सिमम एंड व्हेन साइन 90 इज मैक्सिमम अंडर दैट कंडीशन इट विल बी मैक्सिमम। देन हाउ इट विल बी मैक्सिमम? नाउ अगर हम यहां से आप डिफाइन करोगे बच्चों, this is vector r and this is vector p and this angle is 90 degree, that is, so it will be, that is perpendicular to this. So dekhiye ye special cases ho gaye, this is general case for definition and this is special case in which theta is 0, theta is 180, theta is equal to 90, there is no angular momentum in this particular case, no angular momentum. Why there is no angular momentum? Because there is no rotational motion. अगर कोई बॉडी ये आपने रखी है, ये बॉडी ये है, देखो ये बॉडी ये है, आपने इधर फोर्स अप्लाई किया तो रोटेट किया, और अगर नीचे की तरफ करोगे तो क्या रोटेट करेगा? नहीं करेगा। क्या ऊपर की तरफ फोर्स अप्लाई करेंगे तो क्या रोटेट करेगा? नहीं करेगा। तो फोर्स कैसे लगाना पड़ेगा? एक एंगल पर लगाना पड़ेगा। तो जैसे इस एंगल पर फोर्स लगाते हैं तो क्या करता है? रोटेट करता है। किसी टाइम टी पर ये फोर्स आपने अप्लाई किया और जिस डायरेक्शन में फोर्स होगा उसी डायरेक्शन में क्या होगा? मोमेंटम होगा। तो फोर्स की वजह से मोमेंटम आया, मोमेंटम के लाइन ऑफ एक्शन पर परपेंडिकुलर डिस्टेंस ड्रॉ कर दीजिए चिल्ड्रन, दिस परपेंडिकुलर डिस्टेंस जो होगा इसको आप पी से मल्टीप्लाई कर दीजिए, यू विल गेट द एंगुलर मोमेंटम। तो बच्चों दिस इज एंगुलर मोमेंटम। इतनी बात एंगुलर मोमेंटम के बारे में आपने समझ लिया। ओके, चलिए कम टू नेक्स्ट। अच्छा, फिजिकल सिग्निफिकेंस हमने बता दिया बच्चों, आई हैव एक्सपीरियंस फिजिकल सिग्निफिकेंस। क्या फिजिकल सिग्निफिकेंस है? इट प्ले द सेम रोल इन रोटेशनल मोशन एज मोमेंटम प्लेज इन लीनियर और ट्रांसलेशनल मोशन। क्या है फिजिकल सिग्निफिकेंस? फिजिकल सिग्निफिकेंस इट इज अ रोटेशनल एनालॉग, रोटेशनल एनालॉग ऑफ लीनियर मोमेंट, लीनियर मोमेंट, linear momentum means it play the same role in rotational motion as linear momentum plays in translational or linear motion, and sometimes it is called moment of momentum, it is moment of momentum. जैसे टॉर्क को आपने कहा था मोमेंट ऑफ फोर्स, टॉर्क को क्या कहा था? मोमेंट ऑफ फोर्स। इट इज कॉल्ड मोमेंट ऑफ लीनियर मोमेंटम, मोमेंट ऑफ लीनियर मोमेंटम, rather मोमेंट ऑफ लीनियर मोमेंटम भी कह सकते हैं। तो बच्चों ये बन गई इसकी फिजिकल सिग्निफिकेंस। चलिए अब इसका डेरिवेशन करते हैं। एक्सप्रेशन फॉर एंगुलर मोमेंटम इन कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स, एक्सप्रेशन, एक्सप्रेशन फॉर एंगुलर मोमेंटम इन कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स, कोऑर्डिनेट्स, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स में इसका एक्सप्रेशन हमें डेराइव करना है। क्या हो जाएगा बच्चों? अब देखिए इसको हम टॉर्क से लेंगे। टॉर्क का फॉर्मूला हमने डेराइव किया था, वही कंसीडर कीजिए। लेट अस कंसीडर ए पार्टिकल, लेट अस कंसीडर, लेट अस कंसीडर अ पार्टिकल ऑफ मास एम रोटेटिंग इन एक्स वाई प्लेन,
in xy plane, that is about z axis. About z axis. और बताइए इसके लिए टॉर्क क्या निकाला था आपने? टॉर्क ऑन द पार्टिकल, टॉर्क ऑन द पार्टिकल बताइए टॉर्क क्या लिया था आपने z एक्सिस के अबाउट? टॉर्क z इज इक्वल टू एक्स एफ वाई माइनस वाई एफ एक्स. बताइए फॉर्मूला डेरिव किया कि नहीं? तो इट इज वेरी मच कनेक्टेड विद द टॉर्क. टॉर्क से आगे का स्टेप है, जैसे फोर्स से आगे का स्टेप मोमेंटम हुआ, फोर्स का मोमेंटम के साथ रिलेशन हुआ, ऐसे टॉर्क का एंगुलर मोमेंटम के साथ रिलेशन होगा. देखिए हम क्या करेंगे, हम एंगुलर मोमेंटम का डेरिवेशन करने के लिए हम टॉर्क को इस वाले फॉर्मूले से हेल्प की हेल्प से निकालेंगे. टॉर्क को इस फॉर्म में रिप्रेजेंट करेंगे और जो भी यहां इस सर्कल के अंदर लिखा होगा इट शुड बी द एंगुलर मोमेंटम. कहां से आया बच्चों? हमने ये फॉर्मूला पढ़ा था, एफ इज इक्वल टू डी पी अपॉन डी टी. आपने कहा एफ का रिप्लेसमेंट हो गया टॉर्क, आपने कहा P का रिप्लेसमेंट हो गया L. तो जैसे ही जो D अपॉन डी टी जिस पर ऑपरेट होता है उसको हम लीनियर मोमेंटम कहते हैं, ऐसे ही जिसके ऊपर D अपॉन डी टी ऑपरेट होगा अगर टॉर्क इक्वल है तो हम उसे क्या कहेंगे? एंगुलर मोमेंटम कहेंगे. सो दिस एक्सप्रेशन इज रिटन इन दिस फॉर्म और जो भी यहां लिखा होगा इस सर्कल के अंदर दैट विल गिव यू द एक्सप्रेशन फॉर एंगुलर मोमेंटम. इसके फॉर्म में देंगे. चलिए बच्चों उसको चेंज करते हैं. अब देखिए कैसे आएगा. नाउ what is fx? It is equal to dp upon dt and the x component then it will be also the x component and if it is dpx then d upon dt that is mvx and is m dvx upon dt. Equation number second. What about fy? It is rate of change of linear momentum that is y component and what is y component of momentum? M into vy, m dvy upon dt. Is it right? कौन से वाला एग्जाम्पल लिया हमने? हमने वो एग्जाम्पल लिया है जिसमें इन विच द बॉडी इज रोटेटिंग. देखिए ये हमने एग्जाम्पल लिया है बच्चों, ये पार्टिकल है यहाँ पर, ये आर वेक्टर है, ये पी पॉइंट है, एक्स वाई है और यहाँ से रोटेट करके यहाँ पे आ गया है. ये एंगल था डी थीटा, ओ पी से क्यू पर आ गए हैं और ये आपने फोर्स लगाया था. फोर्स के क्रॉस क्या हो गया? लीनियर मोमेंटम हो गया. लीनियर मोमेंटम इज अलोंग द डायरेक्शन ऑफ फोर्स और ऐसे पी के दो कंपोनेंट होंगे पी एक्स एंड पी वाई. ऐसे ये जो कंपोनेंट आएगा आपका डी आर, इसके भी दो कंपोनेंट होंगे डी एक्स एंड डी वाई. ये सारी चीजें टॉर्क में आप पढ़ के आ चुके हैं, ठीक है. ये हमने कौन सा वाला एक्सिस माना एक्स, ये कौन सा माना वाई और ये एक्सिस कौन सा हो गया जेड. इट इज रोटेटिंग इन एक्स वाई प्लेन. अब इसको मैथमेटिकली डेराइव कर लें बच्चों. हमने फोर्स को इस तरह रिप्रेजेंट किया, इसको भी रिप्रेजेंट किया, सब्स्टिट्यूट दिस वैल्यू ओवर हियर और टॉर्क ऑफ जेड एक्स एफ वाई बताइए कितना होगा यहाँ पर? एम डी वी वाई अपॉन डी टी माइनस वाई व्हाट इज एफ एक्स एम डी वी एक्स अपॉन डी टी इज इक्वल टू व्हाट इज एम कैन बी टेकन आउटसाइड एक्स डी वी वाई अपॉन डी टी माइनस वाई डी वी एक्स अपॉन डी टी. चिल्ड्रन दी इक्वेशन नंबर फोर. अब देखिए हमें टॉर्क की एक्सप्रेशन इस फॉर्म में आनी है, हमें मैथमेटिकली इस फॉर्म में लाना है. इस फॉर्म में लाना है, क्यों लाना है इस फॉर्म में? कि हम इसको एक्सप्रेशन डेराइव करना चाहते हैं. टॉर्क इसके इक्वल होना चाहिए तो जो यहां ब्रैकेट में है ये हमें फाइंड करना है. क्या होगा इस वैल्यू को फाइंड करने के लिए? देखिए क्या करेंगे, इसमें थोड़ा मैथमेटिक्स लगाइए, थोड़ा चेंज करना पड़ेगा. अब क्या करेंगे बच्चों? देखिए ना अब इनडायरेक्ट मेथड से पूरा सॉल्यूशन इनडायरेक्ट मेथड से है, डायरेक्ट मेथड से नहीं होता है. एक तो है डायरेक्ट आप यहां से लेकर चले टॉर्क का डेरिवेशन डायरेक्ट आ गया. यहां हम इसको टॉर्क को इस फॉर्म में लिखेंगे और जो यहां मिलेगा वो हमें ढूंढना है. अब देखिए कैसे करते हैं. नाउ डी अपॉन डी टी एक्स वी वाई माइनस वाई वी एक्स. अब हम ये लेके चलते हैं बच्चों, ये इसलिए लेके चलते हैं कि देखिए प्रोडक्ट रूल लग रहा है इसमें, एक यहाँ वी वाई के रेस्पेक्ट में है और दूसरा किसके एक्स के रेस्पेक्ट में है. अब डिफरेंशिएशन का एक प्रोडक्ट रूल पढ़ा है. क्या रूल पढ़ा है प्रोडक्ट का? अगर डी अपॉन डी टी और ये एक्स वाई है तो क्या पढ़ा है बच्चों? फर्स्ट फंक्शन इंटू डिफरेंशिएशन ऑफ सेकेंड प्लस सेकेंड फंक्शन इंटू डिफरेंशिएशन ऑफ फर्स्ट. ये रूल है, इट इज कॉल्ड प्रोडक्ट रूल ऑफ डिफरेंशिएशन. अप्लाई दिस रूल ओवर हियर. बताइए अप्लाई करने के बाद क्या आएगा? एक्स इंटू वी वाई फर्स्ट एक्स डिफरेंशिएशन ऑफ सेकेंड डी वी वाई अपॉन डी टी प्लस सेकेंड इज वी वाई फर्स्ट इज एक्स डी एक्स अपॉन डी टी. ओके एक स्टेप तो ये हो गया. अब यहां अप्लाई करो माइनस, बताओ क्या आएगा? फर्स्ट फंक्शन वाई डिफरेंशिएशन डी वी एक्स अपॉन डी टी प्लस सेकेंड फंक्शन इज वी एक्स डी वी वाई अपॉन डी टी. कैन वी राइट इट एज ओके इन नेक्स्ट स्टेप एक्स डी वी वाई अपॉन डी टी प्लस वी वाई. व्हाट इज दिस? व्हाट इज दिस? डी एक्स अपॉन डी टी एक्स कोऑर्डिनेट रेट ऑफ चेंज ऑफ डिस्प्लेसमेंट विद डिस्प्लेसमेंट अलोंग एक्स एक्सिस
that it is called velocity along x-axis. So I'm taking a Vy into Vx minus y dvx upon dt plus Vx. What is this? What is this? It's the y component of this. This is the first function into second function is y upon it. This is not Vy, this is y. This is y, product is y. Okay. So what is dy by dt? Dy by dt is the rate of change of displacement along y-axis. It is velocity along y-axis. That is equal to Vy. Okay. You know, cancel ho jayenge. And it comes out that is x dvy upon dt minus y dvx upon dt. एंड इक्वेशन नंबर 5. अब देखिए हमने ये क्यों किया, हमने 4 और 5 को देखिए, बताइए 4 में ये ब्रैकेट और ये ब्रैकेट दोनों सेम है कि नहीं, और इस ब्रैकेट की वैल्यू आपको चाहिए थी, और इस ब्रैकेट की वैल्यू किसके इक्वल आ गई, ये आ गई, यानी कि इसके लिए क्या रख सकते हो आप, ये रख सकते हो फ्रॉम इक्वेशंस 4 एंड 5, इफ दिस फंक्शन और दिस इज इक्वल टू दिस फंक्शन देन इट कैन बी रिप्लेस्ड बाय दिस वन मैथमेटिकली. सो ये ब्रैकेट के इक्वल है, इस ब्रैकेट को आप इससे रिप्लेस कर रहे हैं. सो फ्रॉम इक्वेशंस 4 एंड 5, फ्रॉम इक्वेशंस 4 एंड 5 टॉ जेड इज इक्वल टू, बताइए कितना आ जाएगा टॉ जेड, यहां से एम कीजिए मल्टीप्लाई, यहां क्या आएगा एक्स, इसकी जगह लिख रहे हैं, इसको लिख रहे हैं, कितना आएगा डी अपॉन डी टी एक्स वी वाई माइनस वाई वी एक्स, एम को अंदर मल्टीप्लाई करो इज इक्वल टू डी अपॉन डी टी एक्स एम वी वाई माइनस वाई एम वी एक्स, कैन बी राइट इट एज इज इक्वल टू डी अपॉन डी टी, वट इज दिस एम वी वाई, वट इज पी इज इक्वल टू एम वी, वट इज पी एक्स एम वी एक्स, वट इज पी वाई एम वी वाई. देखो ये क्या एम वी वाई है, एम वी वाई की जगह क्या होना चाहिए पी वाई, एक्स पी वाई माइनस y, ये क्या होना चाहिए px, इट इज इक्वेशन नंबर विच, इक्वेशन नंबर 6. अब देखो बच्चों ये और ये टॉर्क के इक्वल है, अब इसके इक्वल आपको लिखना पड़ेगा. तो देखिए इस इक्वेशन को जो टॉर्क का डेरिवेशन था मैथमेटिकली आपने उसमें चेंजेस किए और मैथमेटिकली आपने टॉर्क को इस फॉर्म में इक्वल रख दिया. दिस इज एक्सप्रेशन ऑफ टॉर्क, this is expression of torque, but by the definition and physical meaning of angular momentum, टॉर्क मस्ट बी रिप्रेजेंटेड एज डी एल अपॉन डी टी. तो ये जो ब्रैकेट वाला पोर्शन था, ये ब्रैकेट वाला पोर्शन आपको चाहिए था, ये मिल गया आपको. तो हम क्या लिखेंगे, और टॉर्क जेड इक्वल्स टू दैट इज डी अपॉन डी टी, और ये क्या हो गया एल हो गया, और एल भी कौन से वाला हो गया जेड हो गया, द जेड कंपोनेंट ऑफ एल. सो हियर इनडायरेक्टली आई कैन राइट हियर नाउ, आई कैन राइट हियर, सो वेयर LZ is equal to XPY minus YPX. YPX. And equation number 8. Equation number 8. This is the expression of angular momentum in Cartesian coordinate system. Z represents about Z axis or in XY plane. Since the body is rotating or particle rotating in XY plane, and so it is about Z axis. So any body rotating in XY plane will rotate about which axis? Z axis. It is the expression for angular momentum about z axis. तो बच्चों बहुत सिंपल तरीका था, ये टॉर्क के आगे इसका डेरिवेशन है, टॉर्क के डेरिवेशन की हेल्प से ही हमने निकाला था. तो जो z axis के अबाउट टॉर्क निकाला था उसको हम इस फॉर्म में रिप्रेजेंट करेंगे, और इस फॉर्म में रिप्रेजेंट करने में जो ये पैरामीटर्स यहां पर आएगा, इस पैरामीटर को आप क्लास करेंगे, और ये किसके इक्वल होना चाहिए l के इक्वल होना चाहिए, और यहां से आप सिमिलरली करके लिख सकते हैं. सिमिलरली बताइए एल जेड के अगर हम एक्स ले लें अबाउट एक्स एक्सिस, तो किस प्लेन में रोटेट करेगा, वाई जेड प्लेन में. तो इसमें आएगा बच्चों अगर एक्स ले रहे हैं वाई पी जेड माइनस जेड पी वाई, एंड सिमिलरली एल वाई इक्वल टू, वाई मीन सफिक्स में है बच्चों ये, दैट इज इक्वल टू जेड पी एक्स माइनस एक्स पी जेड, इट इज बाई सिमेट्री, इट इज बाई सिमेट्री. सो दिस इज द एक्सप्रेशन फॉर एंगुलर मोमेंटम इन Cartesian coordinate system, when particle rotating about z axis, when particle rotating about x axis, when particle rotating about y axis, or you can say particle rotating in xy plane, here in yz plane, here in xz plane. अगर चलिए अब इसको y कर दे, अगर इसको y कर दे इसको z कर दे, अगर इसको yz करेंगे तो coordinates कौन से आ जाएंगे, y और z आ जाएंगे, उसी के according solve हो जाएगा. अब किस axis के about हो जाएगा, x axis के about rotate करेगा.
अगर हम यहाँ एक्स वाई किया था तो जेड एक्सिस के अबाउट था, अगर हमने वाई जेड किया तो किसके एक्स एक्सिस के अबाउट हो गए, और अगर एक्स जेड करेंगे तो वाई एक्सिस के अबाउट रोटेट कर जाएगा। तो तीनों डेरिवेशन नहीं करेंगे, आप एक डेरिवेशन करके दिखा दीजिए, बाकी दो पैरामीटर्स को आप सिमेट्रिकली लिख सकते हैं। देखिए सिमेट्री क्या है, एक्स वाई जेड, ऐसे ही पी एक्स पी वाई एंड पी जेड। अब बताओ एक्स के बाद क्या है, वाई, वाई के बाद क्या है जेड, और जेड के बाद क्या है एक्स, ऐसे ही पी एक्स के बाद पी वाई, पी वाई के बाद पी जेड, और पी जेड के बाद क्या है पी एक्स। यही सिमेट्री कहती है ना रिप्लेसमेंट में। तो देखो x की जगह क्या किया आपने y, py की जगह क्या किया pz, py की जगह pz, x की जगह y, आगे वाले से रिप्लेस कर दिया। ऐसे ही z की जगह क्या आएगा x, z को किसने रिप्लेस किया x, और py की जगह क्या आएगा बच्चों, py को किसने रिप्लेस किया pz, और इस तरीके से ये वैल्यू आ जाएगी। तीनों की डेरिवेशन हम लिख सकते हैं, जिसमें हम x एक्सिस भी ले रहे हैं, y एक्सिस भी ले रहे हैं, और z एक्सिस भी ले रहे हैं, तीनों के अबाउट। ये तरीका होता है सिमेट्री, हमने इस तरीके से लिया। आई होप इट इज क्लियर टू एवरीबॉडी। इस वाले स्टेप से इस वाले स्टेप पे आओगे, y से अगला पैरामीटर क्या है जेड, जेड से अगला पैरामीटर x, जेड से नेक्स्ट पैरामीटर x, और y से नेक्स्ट पैरामीटर क्या हो गया जेड हो गया। तो ये सिमिलरली करके आप लिख सकते हैं। सो दिस इज द एक्सप्रेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम इन टर्म्स ऑफ कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम, एंड वी हैव गॉट टू इक्वेशंस नाउ। एक इक्वेशन तो ये मिली आपको जिसमें हमने टॉर्क का डेरिवेशन हमने किया है, एंड सेकंड एक्सप्रेशन वी हैव गॉट दैट वी हैव गॉट न्यू फार्मूला बाय दैट एक्सप्रेशन। tau is equal to इसके इक्वल है dl upon dt। अच्छा अगर tau x लिखना हो तो dl x upon dt, अगर tau y लिखना हो upon dt, और अगर tau z लिखना हो dl z upon dt। हमने किससे स्टार्ट किया था, z कंपोनेंट से, tau से। तो यानी कि यहां जो डिस्का डिफरेंशिएशन होना चाहिए दैट इज इक्वल टू द एंगुलर मोमेंटम। सो व्हाट इज एंगुलर मोमेंटम हुज डिफरेंशिएशन विद रिस्पेक्ट टू टाइम इज tau। It is the physical quantity whose differentiation with respect to time gives the quantity, which quantity? Torque about that axis. So, bachcho, this is about angular momentum. So, angular momentum kya hua basically? Angular momentum is the rotational analog of linear momentum. And again, I am telling you, what is the physical significance of this physical quantity? It plays the same role in rotational motion as linear momentum plays in translational motion. अब बच्चों दो तरह का मोशन हो गया, पहले आपने क्या पढ़ा था ट्रांसलेशनल, अब क्या पढ़ रहे हैं रोटेशनल। तो जो ट्रांसलेशनल वाले पैरामीटर्स है किसमें बदल रहे हैं रोटेशनल में, और दोनों में क्लोज सिमेट्री है, एक सीक्वेंस है, एक सिस्टम है, सिस्टमैटिक चेंज है, ठीक है। तो जो फोर्स का फॉर्मूला आता है ऐसे टॉर्क का फॉर्मूला आएगा, जो यहाँ लीनियर मोमेंटम का था या एंगुलर मोमेंटम का फॉर्मूला बनेगा, जो यहाँ डिस्प्लेसमेंट है वो एंगुलर डिस्प्लेसमेंट में चेंज हो गए। तो इनमें एक रिलेशन डेवलप हो रहा है बच्चों, और इसी तरह से हम इसको मोशन को रिप्रेजेंट करते हैं इन दिस वे। आई होप इट इज क्लियर टू एवरीबडी। तो इसमें थोड़ा मैथमेटिकल कैलकुलेशन ज्यादा है बच्चों, लेकिन ये जो डेरिवेशन हमने टॉर्क का किया था उसी को थोड़ा आगे फर्दर एक्सटेंड कर दीजिए, ये किसका डेरिवेशन मिल जाएगा एंगुलर मोमेंटम का डेरिवेशन आपको मिल जाएगा बच्चों। अभी इसका एक पार्ट और है, उसको नेक्स्ट वीडियो में हम एक्सप्लेन करेंगे। इसी को हम फिर निकालेंगे, जैसे टॉर्क को निकाला था इन पोलर कोऑर्डिनेट, ऐसे लीनियर मोमेंटम को भी पोलर कोऑर्डिनेट्स में निकालेंगे। जिस तरह से वेक्टर फॉर्म में हमने टॉर्क का एक्सप्रेशन निकाले थे, ऐसे हम किसका निकालेंगे एंगुलर मोमेंटम के फाइंड करेंगे, बट इन नेक्स्ट लेक्चर, उसको हम अगले लेक्चर में बच्चों डिस्कस करेंगे। ये डिफरेंशिएशन का रूल है, इसको थोड़ा सा ध्यान से समझ लेना बच्चों। डोंट थिंक सो कि सर हमने तो यहां से d / dt कॉमन ले लिया, इसमें से d / dt लेकर के x को अंदर इंप्लीमेंट कर दिया, इसलिए बच्चों x इज द फंक्शन ऑफ टाइम, y इज द फंक्शन ऑफ टाइम, इसलिए हम उसको डिफरेंशिएशन की टेक्निक से करके लेके आएंगे। और ये कौन सा रूल बताया हमने, इट इज द प्रोडक्ट रूल ऑफ डिफरेंशिएशन, फर्स्ट इनटू डिफरेंशिएशन ऑफ सेकंड प्लस सेकंड इनटू डिफरेंशिएशन ऑफ फर्स्ट, ठीक है। सो इट इज ऑल अबाउट द एक्सप्रेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम इन कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम। ओके चिल्ड्रन।